अस्सलामुअलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मैं हूं हकीम मोहम्मद साजिद फ़ारूक़ी और आप मेरा यूट्यूब चैनल फ़ारूक़ी दवाखाना देख रहे हैं। आज के वीडियो में अपने दवाखाना की एक बहुत ही बेहतरीन दवा का मैं आपको थोड़ा सा तारुफ़ करवाना चाहूँगा। वैसे मोस्टली हम अपने इस चैनल पर जड़ी बूटियों के ख़वास पर बात करते हैं, मुख्तलिफ़ हेल्थ इश्यूज़ को डिस्कस करते हैं और प्रॉब्लम्स के सलूशन पर बात करते हैं। तो मैंने पिछले दिनों वीडियो बनाई थी मुलट्ठी के फ़वाइद पर कि ये खांसी के लिए, हलक की खशूनत के लिए, सांस की तंगी के लिए बहुत अच्छी है। तो कई एक लोगों ने उस बार भी पूछा कि क्या हमें इसकी तैयार शुदा दवा मिल सकती है, और इसी तरह सुहागा सफ़ेद को खिल करने का तरीक़ाकार मैंने सिखलाया और उसके फ़वाइद के सिलसिला में भी मैंने वाज़ेह किया कि ये सांस के मसाइल के लिए, हलक की खशूनत के लिए, गले की ख़राश के लिए बहुत अच्छा है। तो कई एक लोगों ने फिर दवा से मुतल्लिक़ पूछा कि आपके पास इसकी कौन सी तैयार शुदा दवा है। तो मैं वही वाज़ेह करना चाहूँगा कि सुहागा बिरियाँ जो कि ख़ास तरीक़ाकार से हम करते हैं, मुलट्ठी का बहुत फ़ाइन पाउडर बना के उसे कपड़े में से गुज़ार के काफ़ी अच्छा पाउडर बनाकर, और दीगर जड़ी बूटियों का मुरक्कब जिसे हम प्योर शहद में मिलाकर लऊक या आप कह लें कि माजून टाइप बनाते हैं, वो हमारे दवाखाना पे अवेलेबल होती है, जो पुरानी से पुरानी खांसी के लिए, नज़ला ज़ुकाम के लिए, हलक की खशूनत और गले की ख़राश के लिए, सांस की तंगी के लिए बहुत मुफीद है। बच्चों को सर्दी लग जाने की सूरत में जो बुखार हो जाता है और बच्चों की छाती से आवाज़ें आती हैं, उस कैफ़ियत को दूर करता है। बड़ों को सर्दी लग जाए, सर्दी से बुखार हो जाए, उसमें बहुत मुफीद है। कॉन्स्टिपेशन की सूरत में, कब्ज़ की सूरत में मुफीद है, और माइनर आर्थराइटिस के प्रॉब्लम में भी मुफीद है, यानी बदन से फुजलात को वो दवा ख़ारिज करती है। जोड़ों के दर्दों की सूरत में भी उसका इस्तेमाल मुफीद रहता है। तो आप इन मसाइल की सूरत में हमारे दवाखाना से ये दवा हासिल कर सकते हैं, जो कि कुदरती जड़ी बूटियों और ख़ालिस शहद से तैयार की गई है। या पाकिस्तान भर में आप कहीं भी हों, ऑनलाइन इसे हासिल करना चाहें तो स्क्रीन पर दिए गए नंबर्स पर आप रब्ता कर सकते हैं व्हाट्सएप पर, और अपना ऑर्डर प्लेस करवा सकते हैं। या अगर आप फेसबुक पर ये वीडियो देख रहे हैं तो व्हाट्सएप बटन को प्रेस करके ये दवा मंगवा सकते हैं। उम्मीद करता हूँ कि ये वीडियो आपके लिए फ़ायदेमंद साबित होगी और आप इस मुफीद पैगाम को ज़रूर दूसरों के साथ भी शेयर करना चाहेंगे। बहुत शुक्रिया।